हे गाइस, ट्रैवल टू चैनल का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये जो भी लेटेस्ट वीडियो में डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो को मजा ले पाएंगे। तो गाइस मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉय और गाइस ये है आप सभी का फेवरेट रैपिड लॉन्चर। तो इसमें मिलेंगी आपको 7 कार्स जैसे कि 1 2 3 4 5 6 एंड 7। साथ में आपको मिलेगा एक लॉन्चर जिससे कि गाड़ी आगे की तरफ भागेगी और इसका नाम ही है रैपिड लॉन्चर। यहाँ लिखा हुआ है 3 साल से ऊपर के बच्चे के लिए है। 7 मेटल मास्टर रेजिस्टर कार आपको मिलेगी इसके अंदर। पीछे देख लेते हैं तो इस टाइप का कुछ दिया गया है। यहाँ पूरा सेटअप बताया गया है कैसे आप इसको यूज़ करेंगे। और यहाँ पे देख लेते हैं नीचे और कुछ नहीं दिया हुआ। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें इसकी जो कीमत है वो है 500 रुपीज़। ये मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो जल्दी करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर करेंगे इसकी टेस्टिंग। तो इसे करेंगे हम ओपन यहाँ से। तो गाइस ये बॉक्स कंटेंट मिलेगा आपको। इस बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा एक लॉन्चर, साथ में मिलेंगे 2-3 क्यूब्स, साथ में मिलेंगे आपको 7 मेटल कार्स। तो ये सारी कार्स मेटल की हैं, यानी कि ऊपर का मेटल का नीचे का प्लास्टिक का है। तो गाइस कर दिया हमने सेटअप, चलिए करते हैं टेस्टिंग। ये तो गाइज हम जीत गए हैं और हमने सारे क्यूब्स को गिरा दिया है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।